एकोंकार सतनाम करता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूरत अजूनी सैभम गुर प्रसाद जप आदि सच जुगाद सच है भी सच नानक हो से भी सच सोचे सोच न हो वही जे सोची लखवार चुप्पे चुप न हो वही जे लाए रहा लगतार पुखिया पुख न उतरी जे बन्ना पुरिया पार सहस्यान पालक हो हे ता इक न चले नाल किव सचियारा होई किव कूड़े तुटे पाल हुक्म रजाई चलना नानक लिखिया ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਇੱਕ ਓਅੰਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦਿ ਸੱਚ ਜੁਗਾਦ ਸੱਚ ਹੈ ਭੀ ਸੱਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਭੀ ਸੱਚ ਸੋਚੈ ਸੋਚ ਨਾ ਹੋਵਈ ਜੇ ਸੋਚੀ ਲੱਖ ਵਾਰ ਚੁੱਪੈ ਚੁੱਪ ਨਾ ਹੋਵਈ ਜੇ ਲਾਇ ਰਹਾਂ ਲਿਵਤਾਰ ਭੁੱਖਿਆ ਭੁੱਖ ਨਾ ਉਤਰੀ ਜੇ ਬੰਨਾ ਪੁਰੀਆ ਭਾਰ ਸਹਿਸ ਸਿਆਣਪਾ ਲੱਖ ਹੋ ਹੇ ਤਾਂ ਇੱਕ ਨਾ ਚੱਲੈ ਨਾਲ ਕੇਵ ਸਚਿਆਰਾ ਹੋਈ ਹੈ ਕੇਵ ਕੂੜਾ ਤੁੱਟੈ ਪਾਲ ਹੁਕਮ ਰਜਾਈ ਚਲਣਾ ਨਾਨਕ ਲਿਖਿਆ ਨਾਲ ਹੁਕਮੀ ਹੋਵਨ ਆਕਾਰ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕਹਿਆ ਜਾਈ ਹੁਕਮੀ ਹੋਵਨ ਜੀ ਹੁਕਮ ਮਿਲੈ ਵਡਿਆਈ ਹੁਕਮੀ ਉੱਤਮ ਨੀਚ ਹੁਕਮ ਲਿਖ ਦੁੱਖ ਸੁਖ ਪਾਈ ਹੈ ਕਿਨਾ ਹੁਕਮੀ ਬਖਸੀ ਸਿੱਖ ਹੁਕਮੀ ਸਦਾ ਭਵਾਈ ਹੈ ਹੁਕਮੈ ਅੰਦਰ ਸਭ ਕੋ ਬਾਹਰ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕੋਏ ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੈ ਜੇ ਬੁੱਝੈ ਤਾਂ ਹੋਮੈ ਕਹਿ ਨਾ ਕੋਏ ਗਾਵੈ ਕੋ ਤਾਣ ਹੋਵੈ ਕਿਸੈ ਤਾਣ ਗਾਵੈ ਕੋ ਦਾਤ ਜਾਣੈ ਨੀਸਾਣ ਗਾਵੈ ਕੋ ਗੁਣ ਵਡਿਆਈ ਆਚਾਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਵਿਦਿਆ ਵਿਖਮ ਵਿਚਾਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਸਾਜ ਕਰੇ ਤਨ ਖੇ ਗਾਵੈ ਕੋ ਜੀਅ ਲੈ ਫਿਰਦੇ ਹੇ ਗਾਵੈ ਕੋ ਜਾਪੈ ਦਿਸੈ ਦੂਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਵੇਖੈ ਹਾਦਰਾ ਹਦੂਰ ਕਥਰਾ ਕਥੀ ਨਾ ਆਵੈ ਤੋਟ ਕਥ ਕਥ ਕਥੀ ਕੋਟੀ ਕੋਟ ਕੋਟ ਦੇਦਾ ਦੇ ਲੈਂਦੇ ਥੱਕ ਪਾਹੇ ਜੁਗਾ ਜੁਗੰਤਰ ਖਾਹੀ ਖਾਹੇ ਹੁਕਮੀ ਹੁਕਮ ਚਲਾਏ ਰਾਹ ਨਾਨਕ ਵਿਕਸੈ ਵੇ ਪ੍ਰਵਾਹ ਸਾਚਾ ਸਾਹਿਬ ਸਾਚ ਨਾਏ ਭਾਖਿਆ ਭਾਉ ਅਪਾਰ ਆਖੈ ਮੰਗੈ ਦੇਹ ਦੇ ਦਾਤ ਕਰੇ ਦਾਤਾਰ ਫੇਰ ਕੇ ਅੱਗੇ ਰੱਖੀ ਹੈ ਜਿਤ ਦੁਸੈ ਦਰਬਾਰ ਮੁਹਾਉ ਕੇ ਬੋਲਣ ਬੋਲੀ ਹੈ ਜਿਤ ਸੁਣ ਤਰੇ ਪਿਆਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲਾ ਸੱਚ ਨਾ ਓੜਿਆਈ ਵਿਚਾਰ ਕਰਮੀ ਆਵੈ ਕੱਪੜਾ ਨਦਰੀ ਮੋਖ ਦਵਾਰ ਨਾਨਕ ਏਵੈ ਜਾਣੀਐ ਸਭ ਆਪੇ ਸਚਿਆਰ ਥਾਪਿਆ ਨਾ ਜਾਏ ਕੀਤਾ ਨਾ ਹੋਏ ਆਪੇ ਆਪ ਨਿਰੰਜਨ ਸੋਏ ਜਿਨ ਸੇਵਿਆ ਤਿਨ ਪਾਇਆ ਮਾਨ ਨਾਨਕ ਗਾਵੀਐ ਗੁਣੀ ਨਿਧਾਨ ਗਾਵੀਆ ਸੁਣੀਐ ਮਨ ਰੱਖੀਐ ਭਾਉ ਦੁੱਖ ਪਰ ਹਰ ਸੁਖ ਕਰ ਲੈ ਜਾਏ ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਦੰ ਗੁਰਮੁਖ ਵੇਦੰ ਗੁਰਮੁਖ ਰਹਿਆ ਸਮਾਈ ਗੁਰ ਈਸਰ ਗੁਰ ਗੋਰਖ ਬਰਮਾ ਗੁਰ ਪਾਰਵਤੀ ਮਾਈ ਜੇ ਹਉ ਜਾਣਾ ਆਖਾ ਨਾਹੀ ਕਹਿਣਾ ਕਥਨੋ ਨਾ ਜਾਈ ਗੁਰਾ ਇੱਕ ਦੇਹ ਬੁਝਾਈ ਸਭਨਾ ਜੀਆ ਕਾਏ ਕੁਦਾਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਵਿਸਰ ਨਾ ਜਾਈ ਤੀਰਥ ਨਹਾਵਾਂ ਜੇ ਤਿਸ ਭਾਵਾਂ ਵਿਣ ਭਾਣੇ ਕੇ ਨਹਾਏ ਕਰੀ ਜੇਤੀ ਸੇਠੋ ਪਾਈ ਵੇਖਾ ਵਿਣ ਕਰਮਾ ਕੇ ਮਿਲੈ ਲਈ ਮਤ ਵਿੱਚ ਰਤਨ ਜਵਾਹਰ ਮਾਣਿਕ ਜੇ ਇੱਕ ਗੁਰ ਕੀ ਸਿੱਖ ਸੁਣੀ ਗੁਰਾ ਇੱਕ ਦੇਹ ਬੁਝਾਈ ਸਭਨਾ ਜੀਆਂ ਕਾ ਇੱਕ ਦਾਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਵਿਸਰ ਨਾ ਜਾਈ ਜੇ ਜੁਗ ਚਾਰੇ ਆਰ ਜਾ ਹੋਰ ਦਸੂਣੀ ਹੋਏ ਨਵਾਂ ਖੰਡਾ ਵਿੱਚ ਜਾਣੀਆਂ ਨਾਲ ਚੱਲੈ ਸਭ ਕੋਏ ਚੰਗਾ ਨਾਮ ਰਖਾਏ ਕੈ ਜਸ ਕੀਰਤ ਜਗ ਲੇ ਜੇ ਤਿਸ ਨਦਰ ਨਾ ਆਵਈ ਤਾਂ ਬਾਤ ਨਾ ਪੁੱਛੈ ਕਿ ਕੀਟਾ ਅੰਦਰ ਕੀਟ ਕਰ ਦੋਸੀ ਦੋਸਤ ਤਰੇ ਨਾਨਕ ਨਿਰਗੁਣੇ ਗੁਣ ਕਰੇ ਗੁਣਵੰਤਿਆਂ ਗੁਣ ਦੇ ਤਿਹਾ ਕੋਈ ਨਾ ਸੁਝਈ ਜੇ ਤਿਸ ਗੁਣ ਕੋਏ ਕਰੇ ਸੁਣਿਆ ਸਿੱਧ ਪੀਰ ਸੁਰਨਾਥ ਸੁਣਿਆ ਧਰਤ ਤਵਲ ਆਕਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੀਪ ਲੋ ਪਾਤਾਲ ਸੁਣਿਆ ਪੋਹੇ ਨਾ ਸੁਖੈ ਕਾਲ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਈਸ਼ਵਰ ਵਰਮਾ ਇੰਦੋ ਸੁਣਿਆ ਮੁਖਸਾ ਲਾਹਣ ਮਨ ਦੋ ਸੁਣਿਆ ਜੋਗ ਜੁਗਤ ਤਨ ਭੇਦ ਸੁਣਿਆ ਸਾਸਤ ਸਿਮਰਤ ਵੇਦ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਸਤ ਸੰਤੋਖ ਗਿਆਨ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਅਠ ਸੜ ਕਾ ਇਸਨਾਨ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਪੜ ਪੜ ਭਾਵੈ ਮਾਨ ਸੁਣਿਆ ਲਾਗੈ ਸਹਿਜ ਧਿਆਨ ਹੋ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਸੁਣਿਆ ਸਰਾ ਗੁਣਾ ਕੇ ਗਾਹ ਸੁਣਿਆ ਸੇਖ ਪੀਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸੁਣਿਆ ਅੰਧੇ ਪਾਵੈ ਰਾਹ ਸੁਣਿਆ ਹਾਥ ਹੋਵੈ ਅਸਗਾਹ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਮੰਨੇ ਕੀ ਗਤ ਕਹੀ ਨਾ ਜਾਏ ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਪਿੱਛੇ ਪਛਤਾਏ ਕਾਗਦ ਕਲਮ ਲਿਖਣ ਹਾਰ ਮੰਨੇ ਕਾ ਬਹਿ ਕਰਨ ਵਿਚਾਰ
ऐसा नाम निरंजन होए जे को मन जाने मन कोए मन्ने सुरत होवे मन बुद्ध है मन्ने सगल भवन की सुध है मन्ने मोह चोटा न खाए मन्ने जम कै साथ न जाए ऐसा नाम निरंजन होए जे को मन जाने मन कोए मन्ने मार्ग ठाक न पाए मन्ने पत्स्यों पर गुड़ जाए मन्ने मग न चले पंथ मन्ने धर्म से ती संबंध हो ऐसा नाम निरंजन होए जे को मन जाने मन कोए मन्ने पावे मोख द्वार हो मन्ने परवार साधार हो मन्ने तरै तारे गुरसिख मन्ने नानक पवे न भिख ऐसा नाम निरंजन होए जे को मन जाना मन कोए पंच प्रमाण पंच प्रधान पंचे पावे दरगह मान पंचे सोह दर राजान पंचा का गुर एक ध्यान जे को कह करे विचार हो करते कह करना नाही सुमार धौल धर्म दया का पूत संतोख ताप रखिया जिन सूत जे को बुझा हो वै सचियार तबलै उपर केता भार धरती होर प्रह होर तिसते भारत लै कवन जोर जी जात रंगा के नाव सबना लिखिया बुरी कलाम एहो लेखा लिख जाने कोहे लेखा लिखिया केता होए केता तान सवालिया रूप केती दात जाने कौन कूत कीता पसाओ एको कवाओ तिसते होए लख दरियाओ कुदरत कवन कहा विचार वारिया न जावा एक बार जो तुद भावै साई पलीकार तू सदा सलामत निरंकार असंख जप असंख भाओ असंख पूजा असंख तप ताओ असंख ग्रंथ मुख वेद पाठ असंख जोग मन रहै उदास असंख भगत गुण ज्ञान विचार असंख सती असंख दातार असंख सूरमोह पगसार असंख मौन लेवलाय तार कुदरत कवन कहा विचार वारिया न जावा एक वार जो तुद भावै साई पलीकार तू सदा सलामत निरंकार असंख मूर्ख अंध घोर असंख चोर हराम खोर असंख अमर कर जाहे जोर असंख गल वढ हत्या कमाहे असंख पापी पाप कर जाहे असंख कूड़े आर कूड़े फिराहे असंख मलेच्छ मल भख खाहे असंख निंदक सिर करै भार नानक नीच कहे विचार वारिया न जावै एक बार जो तुद भावै साई पलेकार तू सदा सलामत निरंकार असंख नाव असंख थाव अगम अगम असंख लो असंख कह सिर भार होए अखरी नाम अखरी सालाह अखरी ज्ञान गीत गुण गाह अखरी लिखण बोलण बाण अखरा सिर संजोग बखाण जिन लिखे तिस सिर नाहे जे फरमाए तिव ते पाहे जे ता कीता ते ता नाओ विण नावै नाही को थाओ कुदरत कवण कहा विचार वारिया न जावा एक बार जो तुद भावै साई भली कार तू सदा सलाम निरंकार ਭਰੀਐ ਹੱਥ ਪੈਰ ਤਨ ਦੇਹ ਪਾਣੀ ਧੋਤੈ ਉਤਰੋ ਸੋਖੇ ਹੈ ਮੂਤ ਪਲੀਤੀ ਕੱਪੜ ਹੋਏ ਦੇ ਸਾਬੂਣ ਲਈਐ ਉਹ ਧੋਏ ਭਰੀਐ ਮਤ ਪਾਪਾਂ ਕਾ ਸੰਗ ਉਹ ਧੋਪੈ ਨਾਵੈ ਕਹਿ ਰੰਗ ਪੁੰਨੀ ਪਾਪੀ ਆਖਣ ਨਾਹੇ ਕਰ ਕਰ ਕਰਨਾ ਲਿਖ ਲੈ ਜਾਹੋ ਆਪੇ ਬੀਜ ਆਪੇ ਹੀ ਖਾਹੋ ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੀ ਆਵਹੁ ਜਾਹੋ ਤੀਰਥ ਤਪ ਦਇਆ ਦਤ ਦਾਨ ਜੇ ਕੋ ਪਾਵੈ ਤਿਲ ਕਾ ਮਾਨ ਸੁਣਿਆ ਮੰਨਿਆ ਮਨ ਕੀਤਾ ਪਾਓ ਅੰਤਰਗਤ ਤੀਰਥ ਮਲ ਨਹਾਓ ਸਭ ਗੁਣ ਤੇਰੇ ਮੈਂ ਨਾਹੀ ਕੋਏ ਵਿਣ ਗੁਣ ਕੀਤੇ ਭਗਤ ਨਾ ਹੋਏ ਸਵਸਥ ਆਥ ਬਾਣੀ ਬਰਮਾਓ ਸਤ ਸੁਹਾਣ ਸਦਾ ਮਨ ਚਾਓ ਕਵਣ ਸੋ ਵੇਲਾ ਵਕਤ ਕਵਣ ਕਵਣ ਥਿਤ ਕਵਣ ਵਾਰੋ ਕਵਣ ਸੇ ਰੁੱਤੀ ਮਾਹੋ ਕਵਣ ਜਿਤ ਹੋਆ ਆਕਾਰੋ ਵੇਲ ਨਾ ਪਾਈਆ ਪੰਡਤੀ ਜੇ ਹੋਵੈ ਲੇਖ ਪੁਰਾਣ ਵਕਤ ਨਾ ਪਾਇਓ ਕਾਦੀਆਂ ਜੇ ਲਿਖਣ ਲੇਖ ਕੁਰਾਣ ਥਿਤ ਵਾਰ ਨਾ ਯੋਗੀ ਜਾਣੈ ਰੁਤਮਾ ਹੋ ਨਾ ਕੋਈ ਜਾ ਕਰਤਾ ਸੇਠੀ ਕਉ ਸਾਜੇ ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਸੋਈ ਕਿਵ ਕਰ ਆਖਾਂ ਕਿਵ ਸਾਲਾਹੀ ਕਿਉ ਵਰਨੀ ਕਿਵ ਜਾਣਾ ਨਾਨਕ ਆਖਣ ਸਭ ਕੋ ਆਖੈ ਇੱਕ ਦੂ ਇੱਕ ਸਿਆਣਾ ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਵੱਡੀ ਨਾਈ ਕੀਤਾ ਜਾ ਕਾ ਹੋਵੈ ਨਾਨਕ ਜੇ ਕੋ ਆਪਾ ਜਾਣੈ ਅੱਗਾ ਗਿਆ ਨਾ ਸੋਹੈ ਪਾਤਾਲਾਂ ਪਾਤਾਲ ਲੱਖ ਆਗਾਸ ਆਇਆ ਆਗਾਸ ਓੜ ਕੋੜ ਭਾਲ ਥੱਕੇ ਵੇਦ ਕਹਿਣ ਇੱਕ ਵਾਤ ਸਹਸ ਅਠਾਰਹ ਕਹਿਣ ਕਿਤੇਬਾ ਅਸਲੂ ਇੱਕ ਧਾਤ ਲੇਖਾ ਹੋਏ ਤਾਂ ਲਿਖੀਐ ਲੇਖਾ ਹੋਏ ਵਿਨਾਸ ਨਾਨਕ ਵੱਡਾ ਆਖੀਐ ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਆਪ ਸਾਲਾਹੀ ਸਾਲਾਹੇ ਏਤੀ ਸੁਰਤ ਨਾ ਪਾਈਆ ਨਦੀਆਂ ਤੈ ਵਾਹ ਪਵੈ ਸਮੁੰਦ ਨਾ ਜਾਣੀਆ ਹੈ ਸਮੁੰਦ ਸਾਹ ਸੁਲਤਾਨ ਗ੍ਰਹਿ ਸੇਤੀ ਮਾਲ ਧਨ ਕੀੜੀ ਤੁਲ ਨਾ ਹੋਵਨੀ ਜੇ ਤਿਸ ਮਨੋ ਨਾ ਵਿਸਰੈ ਅੰਤ ਨਾ ਸਿਫਤੀ ਕਹਿਣ ਨਾ ਅੰਤ ਅੰਤ ਨਾ ਕਰਨਾ ਦੇਣ ਨਾ ਅੰਤ ਨਾ ਵੇਖਣ ਸੁਣਨ ਨਾ ਅੰਤ ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕਿਹਾ ਮਨ ਮੰਤ ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕੀਤਾ ਆਕਾਰ ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਪਾਰਾਵਾਰ ਅੰਤ ਕਾਰਨ ਕੇਤੇ ਬਿਲਲਾਹੇ ਤਾਂ ਕੇ ਅੰਤ ਨਾ ਪਾਏ ਜਾਹੇ ਇਹੋ ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਣੈ ਕੋਏ ਬਹੁਤਾ ਕਹੀਐ ਬਹੁਤਾ ਹੋਏ ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਉੱਚਾ ਥਾਉ ਉੱਚੇ ਉੱਪਰ ਉੱਚਾ ਨਾਉ ਏਵਡ ਉੱਚਾ ਹੋਵੈ ਕੋਏ ਤਿਸ ਉੱਚੇ ਕਉ ਜਾਣੈ ਸੋਏ ਜੇਵੜ ਆਪ ਜਾਣੈ ਆਪੇ ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਕਰਮੀ ਦਾਤੇ ਬਹੁਤਾ ਕਰਮ ਲਿਖਿਆ ਨਾ ਜਾਏ ਵੱਡਾ ਦਾਤਾ ਤੇਲ ਨਾ ਤਮਾਏ ਕੇਤੇ ਮੰਗੈ ਜੋਧ ਅਪਾਰ ਕੇਤਿਆ ਗਣਤ ਨਹੀਂ ਵਿਚਾਰ ਕੇਤੇ ਖਪ ਟੁੱਟੈ ਬੇਕਾਰ ਕੇਤੇ ਲੈ ਲੈ ਮੁਕਰ ਪਾਹੇ ਕੇਤੇ ਮੂਰਖ ਖਾਹੀ ਖਾਹੇ
ਕੇਤਿਆ ਦੁਖ ਭੁਗ ਸਦਮਾਰ, ਇਹ ਪੇ ਦਾਤ ਤੇਰੀ ਦਾਤਾਰ। ਬੰਦ ਖਲਾਸੀ ਭਾਣੇ ਹੋਏ, ਹੋਰ ਆਖ ਨਾ ਸਕੈ ਕੋਏ, ਜੇ ਕੋ ਖਾਏ ਕੋ ਆਖਣ ਪਾਏ, ਉਹ ਜਾਣੈ ਜੇਤੀਆਂ ਮੋਹਿ ਖਾਏ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਆਪੇ ਦੇਹ, ਆਖੈ ਸੇ ਪੇ ਕੇ ਕੇ, ਜਿਸ ਨੋ ਬਖਸੇ ਸਿਫਤ ਸਾਲਾਹ, ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹ। ਅਮੁੱਲ ਗੁਣ ਅਮੁੱਲ ਵਾਪਾਰ, ਅਮੁੱਲ ਵਾਪਾਰੀਏ ਅਮੁੱਲ ਭੰਡਾਰ, ਅਮੁੱਲ ਆਵਹਿ ਮੁੱਲ ਲੈ ਜਾਹਿ, ਅਮੁੱਲ ਪਾਏ ਮੁੱਲ ਅਸਮਾਹਿ, ਅਮੁੱਲ ਧਰਮ ਮੁੱਲ ਦੀਵਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਤੁਲ ਅਮੁੱਲ ਪ੍ਰਵਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਬਖਸ਼ੀਸ ਮੁੱਲ ਨੀਸਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਕਰਮ ਅਮੁੱਲ ਫੁਰਮਾਣ, ਅਮੁੱਲੋ ਅਮੁੱਲ ਆਖਿਆ ਨਾ ਜਾਏ, ਆਖ ਆਖ ਰਹੇ ਲਿਵ ਲਾਏ, ਆਖੈ ਵੇਦ ਪਾਠ ਪੁਰਾਣ, ਆਖੈ ਪੜ੍ਹੇ ਕਰਹਿ ਵਖਿਆਣ, ਆਖੈ ਬਰਮੇ ਆਖੈ ਇੰਦ, ਆਖੈ ਗੋਪੀ ਤੈ ਗੋਬਿੰਦ, ਆਖੈ ਈਸਰ ਆਖੈ ਸਿੱਧ, ਆਖੈ ਕੇਤੇ ਕੀਤੇ ਬੁੱਧ, ਆਖੈ ਦਾਨਵ ਆਖੈ ਦੇਵ, ਆਖੈ ਸੁਰ ਨਰ ਮੁਨ ਜਨ ਸੇਵ, ਕੇਤੇ ਆਖੈ ਆਖਣ ਪਾਹੇ, ਕੇਤੇ ਕਹਿ ਕਹਿ ਉਠ ਉਠ ਜਾਹ, ਏਤੇ ਕੀਤੇ ਹੋਰ ਕਰੇਹਿ, ਤਾਖ ਨਾ ਸਕੈ ਕੇਈ ਕੇਹੇ, ਜੇਵੜ ਪਾਵੈ ਤੇਵੜ ਹੋਏ, ਨਾਨਕ ਜਾਣੈ ਸੱਚਾ ਸੋਏ। ਜੇ ਕੋ ਆਖੈ ਬੋਲ ਵਿਗਾੜ, ਤਾਂ ਲਿਖੀਐ ਸਿਰ ਗਾ ਵਾਰਾਂ ਗਾ ਵਾਰ, ਸੋ ਦਾਰੁ ਕਿਹਾ ਸੋ ਘਰੁ ਕਿਹਾ, ਜਿਤ ਬਹਿ ਸਰਬ ਸੰਭਾਲੇ, ਵਾਜੇ ਨਾਦਨ ਏਕ ਅਸੰਖਾ, ਕੇਤੇ ਬਾਵਣ ਹਾਰੇ, ਕੇਤੇ ਰਾਗ ਭਰੀ ਸਿਉ ਕਈਨ, ਕੇਤੇ ਗਾਵਣ ਹਾਰੇ, ਗਾਵੈ ਤੋਨੋ ਪੌਣ ਪਾਣੀ ਬੈ ਸੰਤਰ, ਗਾਵੈ ਰਾਜਾ ਧਰਮ ਦੁਆਰੇ, ਗਾਵੈ ਚਿੱਤ ਗੁਪਤ ਲਿਖ ਜਾਣ ਹੈ, ਲਿਖ ਲਿਖ ਧਰਮ ਵਿਚਾਰੇ, ਗਾਵੈ ਈਸਰ ਬਰਮਾ ਦੇਵੀ, ਸੋਨ ਸਦਾ ਸਵਾਰੇ, ਗਾਵੈ ਇੰਦੇ ਦਾਸਨ ਬੈਠੇ, ਦੇਵਤਿਆਂ ਦਰ ਨਾਲੇ, ਗਾਵੈ ਸਿੱਧ ਸਮਾਧੀ ਅੰਦਰ, ਗਾਵਨ ਸਾਧ ਵਿਚਾਰੇ, ਗਾਵਨ ਜਤੀ ਸਤੀ ਸੰਤੋਖੀ, ਗਾਵੈ ਵੀਰ ਕਰਾਰੇ, ਗਾਵਨ ਪੰਡਿਤ ਪੜ੍ਹਨ ਰਖੀਸਰ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਵੇਦਾਂ ਨਾਲੇ, ਗਾਵੈ ਮੋਹਣੀਆਂ ਮਨ ਮੋਹਨੇ, ਸੁਰਗਾ ਮਚ ਪਿਆਲੇ, ਗਾਵਨ ਰਤਨੋ ਪਾਏ ਤੇਰੇ, ਅੜਸੜ ਤੀਰਥ ਨਾਲੇ, ਗਾਵੈ ਜੋਧ ਮਾਂ ਬਲਸੂਰਾ, ਗਾਵੈ ਖਾਣੀ ਚਾਰੇ, ਗਾਵੈ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਵਰ ਭੰਡਾ, ਕਰ ਕਰ ਰੱਖੇ ਧਾਰੇ, ਸੇਈ ਤੁਦਨੋ ਗਾਵੈ ਜੋਤ ਪਾਵਨ, ਰਤੇ ਤੇਰੇ ਭਗਤ ਰਸਾਲੇ, ਹੋਰ ਕੇਤੇ ਗਾਵਨ ਸੇ ਮੈਂ ਚਿੱਤ ਨ ਆਵਨ, ਨਾਨਕ ਕਿਆ ਵਿਚਾਰੇ, ਸੋਈ ਸੋਈ ਸਦਾ ਸਚ ਸਾਹਿਬ, ਸਾਚਾ ਸਾਚੀ ਨਾਈ ਹੈ, ਪੀ ਹੋਸੀ ਜਾਇ ਨਾ ਜਾਸੀ, ਰਚਨਾ ਜਿਨ ਰਚਾਈ, ਰੰਗੀ ਰੰਗੀ ਭਾਤੀ ਕਰ ਕਰ ਜਿਨਸੀ, ਮਾਇਆ ਜਿਨੋ ਪਾਈ, ਕਰ ਕਰ ਵੇਖਾ ਕੀਤਾ ਆਪਣਾ, ਜਿਵ ਤਿਸ ਦੀ ਵਡਿਆਈ, ਜੋ ਤਿਸ ਪਾਵੈ ਸੋਈ ਕਰਸੀ, ਹੁਕਮ ਨਾ ਕਰਨਾ ਜਾਈ, ਸੋ ਪਾਤਸ਼ਾਹੋ ਸਾਹਾਂ ਪਾਤ ਸਾਹਿਬ, ਨਾਨਕ ਰਹਿਣ ਰੁਜਾਈ, ਮੁੰਦਾ ਸੰਤੋਖ ਸਰਮਪਤ ਝੋਲੀ, ਧਿਆਨ ਕੀ ਕਰੈ ਵਿਭੂਤ, ਚਿੰਤਾ ਕਾਲ ਕੁਆਰੀ ਕਾਇਆ, ਜੁਗਤ ਡੰਡਾ ਪ੍ਰਤੀਤ, ਆਈ ਪੰਥੀ ਸਗਲ ਜਮਾਤੀ, ਮਨ ਜੀਤੈ ਜਗ ਜੀਤ, ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼, ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ, ਭੁਗਤ ਗਿਆਨ ਦਇਆ ਭੰਡਾਰਨ, ਘਟ ਘਟ ਵਾਜੈ ਨਾਦ, ਆਪ ਨਾਥ ਨਾਥੀ ਸਭ ਜਾਕੀ, ਰਿੱਧ ਸਿੱਧ ਅਵਰਾ ਸਾਧ, ਸੰਜੋਗ ਵਿਜੋਗ ਦੋਏ ਕਾਰ ਚਲਾਵ ਹੈ, ਲੇਖੇ ਆਵੈ ਭਾਗ, ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼, ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ, ਏਕਾ ਮਾਈ ਜੁਗਤ ਵਿਆਈ, ਤਿੰਨ ਚੇਲੇ ਪ੍ਰਵਾਣ, ਇੱਕ ਸੰਸਾਰੀ ਇੱਕ ਭੰਡਾਰੀ, ਇੱਕ ਲਾਏ ਦੀ ਬਾਣ, ਜਿਵਤ ਸੁਭਾਵੈ ਤਿਵੈ ਚਲਾਵੈ, ਜਿਵ ਹੋਵੈ ਫੁਰਮਾਣ, ਉਹ ਵੇਖੈ ਉਹਨਾਂ ਨਦਰ ਨ ਆਵੈ, ਬਹੁਤਾ ਇਹੋ ਵਿਡਾਣ, ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼, ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ, ਆਸਣ ਲੋਏ ਲੋਏ ਭੰਡਾਰ, ਜੋ ਕਿਛ ਪਾਇਆ ਸੋ ਏਕਾ ਵਾਰ, ਕਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਸਿਰਜਣਹਾਰ, ਨਾਨਕ ਸੱਚੇ ਕੀ ਸਾਚੀ ਕਾਰ, ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼, ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ, ਇੱਕ ਦੂਜੀ ਭਾਉ ਲੱਖ ਹੋਹ, ਲੱਖ ਹੋਵੈ ਲੱਖ ਵੀਸ, ਲੱਖ ਲੱਖ ਗੇੜਾ ਆਖੀਐ, ਏਕ ਨਾਮ ਜਗਦੀਸ਼, ਇਹ ਤੁਰਾਹ ਪਤ ਪਵੜੀਆ, ਚੜੀਐ ਹੋਏ ਕੀਸ, ਸੁਣ ਗੱਲਾਂ ਆ ਕਾਸਕੀ, ਕੀਟਾ ਆ ਈਰੀਸ, ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਪਾਈਐ ਕੂੜੀ ਕੂੜੈ ਠੀਸ, ਆਖਣ ਜੋਰ ਚੁੱਪੈ ਨਹਿ ਜੋਰ, ਜੋਰ ਨਾ ਮੰਗਣ ਦੇਣ ਨਾ ਜੋਰ, ਜੋਰ ਨਾ ਜੀਵਨ ਮਰਨ ਨਹਿ ਜੋਰ, ਜੋਰ ਨਾ ਰਾਜ ਮਾਲ ਮਨ ਸੋਰ, ਜੋਰ ਨਾ ਸੁਰਤੀ ਗਿਆਨ ਵਿਚਾਰ, ਜੋਰ ਨਾ ਜੁਗਤੀ ਛੁਟੈ ਸੰਸਾਰ, ਜਿਸ ਹੱਥ ਜੋਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਸੋਏ, ਨਾਨਕ ਉੱਤਮ ਨੀਚ ਨਾ ਕੋਏ, ਰਾਤੀ ਰੁੱਤੀ ਥਿੱਤੀ ਵਾਰ, ਪਵਨ ਪਾਣੀ ਅਗਨੀ ਪਾਤਾਲ, ਤਿਸ ਵਿੱਚ ਧਰਤੀ ਥਾਪ ਰੱਖੀ ਧਰਮਸਾਲ, ਤਿਸ ਵਿੱਚ ਜੀਏ ਜੁਗਤ ਕੇ ਰੰਗ, ਤਿਨਕੇ ਨਾਮ ਅਨੇਕ ਅਨੰਤ, ਕਰਮੀ ਕਰਮੀ ਹੋਏ ਵਿਚਾਰ, ਸੱਚਾ ਆਪ ਸੱਚਾ ਦਰਬਾਰ, ਤਿੱਥੈ ਸੋਹਣ ਪੰਚ ਪਰਵਾਣ, ਨਦਰੀ ਕਰਮ ਪਵੈ ਨੀਸਾਣ, ਕੱਚ ਪਕਾਈ ਉਥੈ ਪਾਏ, ਨਾਨਕ ਗਇਆ ਜਾ ਪੈ ਜਾਏ, ਧਰਮ ਖੰਡ ਕਾ ਇਹੋ ਧਰਮ, ਗਿਆਨ ਖੰਡ ਕਾ ਆਖੋ ਕਰਮ, ਕੇਤੇ ਪਵਨ ਪਾਣੀ ਵੈ ਸੰਤਰ, ਕੇਤੇ ਕਾਨ ਮਹੇਸ਼, ਕੇਤੇ ਬਰਮੇ ਕਾੜਤ ਕੜੀਐ ਰੂਪ ਰੰਗ ਕੇ ਵੇਸ, ਕੇਤੀਆ ਕਰਮ ਭੂਮੀ ਮੇਰ ਕੇਤੇ, ਕੇਤੇ ਧੂਪ ਦੇਸ, ਕੇਤੇ ਇੰਦ ਚੰਦ ਸੂਰ ਕੇਤੇ, ਕੇਤੇ ਮੰਡਲ ਦੇਸ, ਕੇਤੇ ਸਿੱਧ ਬੁੱਧ ਨਾਥ ਕੇਤੇ, ਕੇਤੇ ਦੇਵੀ ਵੇਸ,
ਕੇਤੇ ਦੇਵ ਦਾਨਵ ਮੁਨ ਕੇਤੇ, ਕੇਤੇ ਰਤਨ ਸਮੁੰਦ, ਕੇਤੀਆ ਖਾਣੀ ਕੇਤੀਆ ਬਾਣੀ, ਕੇਤੇ ਪਾਤ ਨਰਿੰਦ, ਕੇਤੀਆ ਸੁਰਤੀ ਸੇਵਕ ਕੇਤੇ, ਨਾਨਕ ਅੰਤ ਨਾ ਅੰਤ, ਗਿਆਨ ਖੰਡ ਮੈਂ ਗਿਆਨ ਪ੍ਰਚੰਡ, ਤਿੱਥੈ ਨਾਦ ਵਿਨੋਦ ਕੋਟ ਆਨੰਦ, ਸਰਮ ਖੰਡ ਕੀ ਬਾਣੀ ਰੂਪ, ਤਿੱਥੈ ਘਾੜਤ ਘੜੀਐ ਬਹੁਤ ਅਨੂਪ, ਤਾਕੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਥੀਆਂ ਨਾ ਜਾਹੇ, ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਪਿੱਛੈ ਪਛਤਾਏ, ਤਿੱਥੈ ਘੜੀਐ ਸੁਰਤ ਮਤ ਮਨ ਬੁੱਧ, ਤਿੱਥੈ ਘੜੀਐ ਸੁਰਾਂ ਸਦਾ ਕੀ ਸੁਧ, ਕਰਮ ਖੰਡ ਕੀ ਬਾਣੀ ਜੋਰ, ਤਿੱਥੈ ਹੋਰ ਨਾ ਕੋਈ ਹੋਰ, ਤਿੱਥੈ ਜੋਧ ਮਹਾਂਬਲ ਸੂਰ, ਤਿਨ ਮੈਂ ਰਾਮ ਰਹਿਆ ਭਰਪੂਰ, ਤਿੱਥੈ ਸੀਤੋ ਸੀਤਾ ਮੈਂ ਮਮਾਹੇ, ਤਾਕੇ ਰੂਪ ਨਾ ਕਥਨੇ ਜਾਹੇ, ਨਾ ਓਹੇ ਮਰਹਿ ਨਾ ਠਾਗੇ ਜਾਹੇ, ਜਿਨ ਕੈ ਰਾਮ ਵਸੈ ਮਨ ਮਾਹੇ, ਤਿੱਥੈ ਭਗਤ ਵਸੈ ਕੇ ਲੋ, ਕਰੈ ਆਨੰਦ ਸੱਚਾ ਮਨ ਸੋਏ, ਸੱਚ ਖੰਡ ਵਸੈ ਨਿਰੰਕਾਰ, ਕਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਨਦਰ ਨਿਹਾਲ, ਤਿੱਥੈ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਵਰ ਭੰਡ, ਜੇ ਕੋ ਕਥੈ ਤਾਂ ਅੰਤ ਨਾ ਅੰਤ, ਤਿੱਥੈ ਲੋ ਅਲੋ ਆਕਾਰ, ਜਿਵ ਜਿਵ ਹੁਕਮ ਤਿਵੈ ਤਿਵਕਾਰ, ਵੇਖੈ ਵਿਗਸੈ ਕਰ ਵਿਚਾਰ, ਨਾਨਕ ਕਥਨਾ ਕਰੜਾ ਸਾਰ, ਜਤ ਪਹਾਰਾ ਧੀਰਜ ਸੁਨਿਆਰ, ਅਹਰਣ ਮਤ ਵੇਦ ਹਥਿਆਰ, ਪਾਓ ਖੱਲਾ ਅਗਨ ਤਪਤਾਓ, ਭਾਂਡਾ ਪਾਓ ਅੰਮ੍ਰਿਤੋ ਤਿਤਾਲ, ਘੜੀਆ ਸ਼ਬਦ ਸੱਚੀ ਟਕਸਾਲ, ਜਿਨ ਕਉ ਨਦਰ ਕਰਮ ਤਿਨਕਾਰ, ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਨਦਰ ਨਿਹਾਲ, ਸਲੋਕ ਪਵਨ ਗੁਰੂ ਪਾਣੀ ਪਿਤਾ, ਮਾਤਾ ਧਰਤ ਮਹਤ, ਦਿਵਸ ਰਾਤ ਦੋਏ ਦਾਈ ਦਾਇਆ, ਖੇਲੈ ਸਕਲ ਜਗਤ, ਚੰਗੇ ਆਈਆ ਬੁਰੇ ਆਈਆ, ਵਾਚੈ ਧਰਮ ਹਦੂਰ, ਕਰਮੀ ਆਪੋ ਆਪਣੀ, ਕੇ ਨੇੜੈ ਕੇ ਦੂਰ, ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ, ਗਏ ਮਸਕਤ ਕਾਲ, ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ, ਕੇਤੀ ਛੁੱਟੀ ਨਾਲ, ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ, ਗਏ ਮਸਕਤ ਕਾਲ, ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ, ਕੇਤੀ ਛੁੱਟੀ ਨਾਲ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਗੁਰਪੂਰਾ ਮੇਲਾ ਵੈ ਮੇਰਾ ਪ੍ਰੀਤਮ, ਗੁਰਪੂਰਾ ਮੇਲਾ ਵੈ ਮੇਰਾ ਪ੍ਰੀਤਮ, ਹਾਂ ਵਾਰ ਵਾਰ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂ ਕੋ ਜਾਸਾਂ, ਹਾਂ ਵਾਰ ਵਾਰ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂ ਕੋ ਜਾਸਾਂ, ਗੁਰਪੂਰਾ ਮੇਲਾ ਵੈ ਮੇਰਾ ਪ੍ਰੀਤਮ, ਗੁਰਪੂਰਾ ਮੇਲਾ ਵੈ ਮੇਰਾ ਪ੍ਰੀਤਮ, ਆਉਂ ਵਾਰ ਵਾਰ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂ ਕੋ ਜਾਸਾਂ, ਆਉਂ ਵਾਰ ਵਾਰ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂ ਕੋ ਜਾਸਾਂ, ਮੈਂ ਪ੍ਰਭ ਮਿਲਣ ਮਨ ਆਸਾ, ਮੈਂ ਪ੍ਰਭ ਮਿਲਣ ਪ੍ਰੇਮ ਮਨ ਆਸਾ, ਵਾਰ ਵਾਰ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂ ਕੋ ਜਾਸਾਂ, ਹਾਂ ਵਾਰ ਵਾਰ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂ ਕੋ ਜਾਸਾਂ, ਗੁਰਪੂਰਾ ਮੇਲਾ ਵੈ ਮੇਰਾ ਪ੍ਰੀਤਮ, ਗੁਰਪੂਰਾ ਮੇਲਾ
तुद रूप न रखिया जात, तू वरना बाहरा ए मान से जाने दूर, तू वरते जाहरा तुद रूप न रेखिया जात, तू वरना बाहरा ए मान से जाने दूर, तू वरते जाहरा में गुरु नानक गुरु अर्जन देव जी महाराज का ये शब्द, तुद रूप न रेख्या जात तू वरना बाहरा ए मानस जाने दूर तू वरते जाहरा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। के हे प्रभु, ना तेरा कोई रूप है ना कोई रंग है, ना तेरी कोई जात है ना तेरा कोई वर्ण है, इन सब चीजों से तू बाहर है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। ए मानस जाने दूर, हम इसे दूर समझते हैं, तू वरते जाहरा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। कहावत है कि ढूंढने पर भगवान भी मिल जाता है, ढूंढने पर भगवान भी मिल जाता है। पर बाबा नंद सिंह जी वचन करते थे, ढूंढा तो उसे जाता है जो गुमा हो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक।
ਉਹ ਗੁਮਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਇਹ ਮਾਨਸ ਜਾਣੇ ਦੂਰ ਤੂੰ ਵਰਤੈ ਜਹਰਾ, ਉਹ ਹਰ ਕਿਸੀ ਮੇਂ ਵਰਤ ਰਹਾ ਹੈ, ਪਰ ਹਮਾਰੇ ਪਾਸ ਉਹ ਦੇਖੇ ਦੇਖੀ ਆਂਖ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਅਤੇ ਹਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਔਰ ਇਸ ਸ਼ਬਦ ਕੇ ਪਹਿਲੇ, ਇਹ ਪੌੜੀ ਹੈ ਸ਼ਬਦ ਕੇ, ਇਸ ਸ਼ਬਦ ਕੇ ਪਹਿਲੇ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਦੋ ਪੰਕਤੀਆਂ ਉਚਾਰਨ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਐਸਾ ਕਿਉਂ ਹੈ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਇਸਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕਿਆ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਹਮਾਰੇ ਭੀਤਰ ਹੋਤੇ ਹੋਏ ਵੀ ਹਮੇ ਉਸਕਾ ਅਹਿਸਾਸ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਬੜਾ ਪਿਆਰਾ ਸ਼ਬਦ ਹੈ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਇਤਨੀ ਪਿਆਰੀ ਬਾਤ ਕਹੀ ਹੈ ਇਸਨੇ, ਜੋ ਬਾਤ ਬਾਣੀ ਬਾਰ ਬਾਰ ਕਹਿਤੀ ਹੈ, ਬਾਰ ਬਾਰ, ਨਾ ਜਾਣੇ ਕਿਤਨੀ ਵਾਰ ਇਹ ਬਾਤ ਆਤੀ ਹੈ ਗੁਰੂ ਕੀ ਬਾਣੀ। ਅਬ ਜਬ ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹੋ ਤੋ ਹਰ ਦੂਸਰੇ ਤੀਸਰੇ ਸ਼ਬਦ ਮੇਂ ਇਹ ਬਾਤ ਆਤੀ ਹੈ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਕਿਆ ਆਤੀ ਹੈ ਸਰਵਨ ਕੀ ਜੀ। ਪੋਰੇ ਪੋਰੇ ਰੂਹੜੇ ਸੇਵੇ ਦੇ ਆਲਕ ਮੁੱਦਤ ਪਈ ਚਿਰਾਣੀਆਂ ਫਿਰ ਕੱਢੂ ਆਵੇ ਰੁੱਤ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਧਿਆਨ ਸੇ ਸਰਵਨ ਕੀਜੀਏ। ਪੋਰੇ ਪੋਰੇ ਰੂਹੜੇ ਸੇਵ ਦੇ ਆਲਕ ਮੁੱਦਤ ਪਈ ਚਿਰਾਣੀਆਂ ਫਿਰ ਕੱਢੂ ਆਵੇ ਰੁੱਤ। ਹਮੇਂ ਵੋ ਦਿਖਾਈ ਨਹੀਂ ਦੇਤਾ, ਹਮੇਂ ਉਸਕਾ ਅਹਿਸਾਸ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਉਹ ਹਮਾਰੇ ਭੀਤਰ ਹੈ। ਉਸਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕਿਆ ਹੈ? ਇਹ ਮਾਨਸ ਜਾਣੇ ਦੂਰ ਤੂੰ ਵਰਤੈ ਜਾਹਰਾ, ਉਸਕੀ ਜੋਤ ਅਗਰ ਅੰਦਰ ਸੇ ਨਿਕਲ ਜਾਏ, ਆਤਮਾ ਨਿਕਲ ਜਾਏ, ਤੋ ਪਰਮਾਤਮਾ ਮੇਂ, ਇਹ ਮਿੱਟੀ ਕਾ ਸਰੀਰ ਹੈ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਕਾ ਅੰਸ਼ ਆਤਮਾ ਇਸਮੇ ਹੈ, ਤੋ ਇਹ ਹੈ ਭਾਵ ਕਿ ਆਪ ਪਰਮਾਤਮਾ ਹਮਾਰੇ ਭੀਤਰ ਹੀ, ਹਮਾਰੇ ਭੀਤਰ ਹੋਤੇ ਹੋਏ ਵੀ ਹਮੇਂ ਇਸਕਾ ਅਹਿਸਾਸ ਨਹੀਂ, ਉਸਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਬਤਾਈ ਹੈ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਇਹ ਮਾਨਸ ਜਾਣਿਆ ਦੂਰ ਕਿਉਂ, ਕਿਉਂ ਦੂਰ ਸਮਝਦਾ ਹੈ ਉਸੇ, ਉਸਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਹੈ। ਪੋਰੇ ਪੋਰੇ ਰੂਹੜੇ ਸੇਵ ਦੇ ਅਲਕ। ਪੰਜਵੇਂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਫਰਮਾਤੇ ਹੈਂ, ਹੇ ਮੇਰੇ ਭੋਲੇ ਮਨ, ਸਾਰੇ ਕਾਮ ਕਰਨੇ ਮੇਂ ਤੂੰ ਚੁਸਤ ਹੈ, ਸਾਰੇ ਕਾਮ, ਕੋਈ ਵੀ ਕਾਮ ਇਸੇ ਕਰਵਾ ਲਓ, ਪਰ ਜਬ ਨਾਮ ਜਪਨੇ ਕੋ ਕਹੋ ਤੋ ਆਲਸ ਆ ਜਾਤਾ ਹੈ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਅਕਸਰ ਇਨਸਾਨ ਗੁਟਕਾ ਪਕੜਦਾ ਹੈ, ਉਬਾਸੀ ਆਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਇਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਕੋ ਚੈੱਕ ਕਰਨੇ ਕਾ ਤਰੀਕਾ ਹੈ ਕਿ ਹਮ ਕਹਾਂ ਪਰ ਖੜੇ ਹੈ। ਅਗਰ ਆਜ ਵੀ ਕਾਊਂਟਰ ਪਕੜ ਕਰ, ਮਾਲਾ ਪਕੜ ਕਰ, ਗੁਟਕਾ ਪਕੜ ਕਰ, ਜਾਂ ਅਭਿਆਸ ਕਰਨੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਬਿਨਾਂ ਮਾਲਾ ਗੁਟਕੇ ਵੀ, ਅਗਰ ਆਲਸ ਆਤਾ ਹੈ, ਨੀਂਦ ਆਤੀ ਹੈ, ਸੁਸਤੀ ਆਤੀ ਹੈ, ਮਨ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਸਮਝ ਲੈਣਾ ਬਹੁਤ ਪਿੱਛੇ ਹੈ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਜੋ ਚਾਹੋ ਦੁਕਾਨ ਪਰ ਗ੍ਰਾਹਕੋਂ ਕੋ ਦੇਖ ਕਰ ਹੋਤਾ ਹੈ, ਜੋ ਚਾਹੋ ਪੈਸੇ ਮਿਲਨੇ ਕੇ ਵਕਤ ਹੋਤਾ ਹੈ, ਵੋ ਚਾਹੋ ਨਾਮ ਜਪਨੇ ਕੇ ਵਕਤ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਏ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਵਿਸਰ ਨਾਹੀ ਦਾਤਾਰ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਦੇਹੋ, ਗੁਣ ਗਾਵਾ ਦਿਨ ਰਾਤ ਨਾਨਕ ਚਾਹੋ, ਇਹ ਚਾਹੋ ਪੈਦਾ ਹੋ ਜਾਏ। ਬੜੇ ਧਿਆਨ ਸੇ ਵਿਚਾਰਨੇ ਵਾਲੀ ਬਾਤ ਹੈ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਕਿ ਬਾਣੀ ਬਾਰ ਬਾਰ ਇਹ ਬਾਤ ਕਹਿਤੀ ਹੈ, ਬਾਰ ਬਾਰ, ਕਿ ਤੂੰ ਆਇਆ ਕਿਸ ਲਈ? ਅੱਜ ਜੋ ਸਿਮਰਨ ਨੇ ਪ੍ਰਮਾਣ ਲਗਾਏ ਹੈ ਸਾਰੇ ਆਪਣੇ ਸੁਣੇ, ਰਹਿਣ ਗਵਾਈ ਸੋਇਕ ਹੈ, ਦਿਵਸ ਗਵਾਇਆ ਖਾਏ, ਹੀਰੇ ਜੈਸਾ ਜਨਮ ਹੈ, ਕੌਡੀ ਬਦਲੇ ਜਾਏ। ਪ੍ਰਾਣੀ ਤੂੰ ਲਾਇਆ ਆਇਆ ਲਾਹਾ ਲੈਣ, ਲੱਗਾ ਕਿਤ ਕੁ ਫਕੜੇ ਸਭ ਮੁਕਦੀ ਚੱਲੀ ਰਹਿਣ। ਹਮ ਆਏ ਕਿਉਂ ਹੈ ਯਹਾਂ ਪਰ, ਕਭੀ ਬੈਠ ਕੇ ਵਿਚਾਰ ਕਿਆ ਕਰੋ, ਅਕੇਲੇ ਮੇਂ ਬੈਠ ਕਰ, ਇਹ ਬਾਣੀ ਕਹਿਤੀ ਹੈ। ਬਸ ਕਿਤਨੀ ਵਾਰ ਇਹ ਬਾਤ ਸ਼ਾਇਦ ਕਹਿ ਚੁੱਕਾ ਹੈ, ਬੰਦੇ ਖੋਜ ਦਿਲ ਹਰ ਰੋਜ਼, ਅਕੇਲੇ ਬੈਠ ਔਰ ਵਿਚਾਰ ਕਰ, ਤੂੰ ਆਇਆ ਕਿਉਂ ਹੈ, ਹਮਾਰੇ ਆਨੇ ਕਾ ਮਕਸਦ ਕਿਆ ਹੈ। ਇੱਕ ਆਦਮੀ ਜੋ ਫੋਰਨ ਮੇਂ ਕਾਮ ਕਰਤਾ, ਕੈਨੇਡਾ ਮੇਂ, ਅਮੇਰੀਕਾ ਮੇਂ, ਲੰਡਨ ਮੇਂ ਕਹੀਂ ਕਾਮ ਕਰਤਾ, ਪਰ ਉਸਕਾ ਘਰ ਪਰਿਵਾਰ ਯਹਾਂ ਪੇ ਹੋ, ਵਹਾਂ ਪੇ ਘਰ ਪਰਿਵਾਰ ਨਾ ਹੋ,
भक्तपुर, वो वहाँ पर इन्वेस्टमेंट नहीं करता, सारा पैसा यहाँ भेजता है कि जरूरत पड़ने पर यहाँ पर आ जाएगा, कल को पता नहीं वहाँ क्या हो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जिसे पता है कि वापस आना है यहाँ पर, वो सारी इन्वेस्टमेंट कहाँ करेगा? इंडिया में करेगा। जिसका घर वहाँ नहीं, जिसे पता है कि वापस आना है, कहाँ पर करेगा इन्वेस्ट? जहाँ पे उसे जाना है परमानेंट। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। ये हो गई दुनियावी बात, परमार्थ को ले लो। हमें पता है कि हमने मर जाना है, पर जहाँ जाना है वहाँ की इन्वेस्टमेंट कर ही नहीं रहे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। और वहाँ की इन्वेस्टमेंट क्या है? अवर काज तेरा कितै न काम, मिल साथ संगत पज केवल नाम। वाणी तो बार बार कह रही है, चाहे 100 बंगले बना लिए, 100 गाड़ियां हो जाए तेरे पास, जितनी जरूरत है उतना होना चाहिए। बाबा नंद सिंह जी कहते थे सिक्का हाथ ऐसे हो हमेशा, ऐसे कभी ना हो, उसके लिए मेहनत जरूरी है। पर लालच के वश में आकर, माया के अधीन होकर जब हम उसके पीछे भागते हैं, केवल उसके लिए रोका है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। कि वो समा तू वहां लगा, वो धन इकट्ठा कर जो तेरे साथ जाएगा। साथ ना चाले बिन भजन, बिखिया सगली छाड़, हर हर नाम कमावना नानक। जब साथ में जाना वो है, पर उस पे हमारा ध्यान नहीं। यही वाणी कह रही है, पोरे पोरे रूढ़े सेव दे आलक। जिस चीज ने तेरे साथ जाना है, हे भोले मन, तू उसे इकट्ठा करने में आलस क्यों करता है? प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। मुद्दत पई चिराणिया, फिर कछु फिर कड्डू आवे रुत। पता नहीं कितनी मुद्दत के बाद यह शरीर मिला है, पता ही नहीं। और उसके बाद अब कब मिलेगा, यह रुत कब आएगी, नहीं पता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। अगर ये इस बार फिसल गए, इस बार छूट गया ये मौका, बीज बोने का मौसम होता है, ऋतु होती है। किसान अगर उस ऋतु में बीज ना बोए, फसल नहीं होती है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु। उसका उदाहरण दिया गुरु अर्जन देव जी महाराज ने, ये ऋतु ये मानस जन्म दुर्लभ है, होए ना बारंबार। जो बन फल पाके पोए गिरे, बहुर न लागे डार। जो फल पककर नीचे गिर गया, वापस डाली पर नहीं लग सकता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। बार बार विचार करने को कहा है साथ संगत, बार बार। और इसे विचार करो, हम क्या करने आए हैं और क्या कर रहे हैं, कौन सी दुनिया के झमेलों में फंसे हुए हैं। सब कुछ करते हुए भी अगर लिव जुड़ी है परमात्मा के नाम से, लिव सुरत, ये लिव की बड़ी ताकत है साथ संगत जी। भाई मर्दाने को गुरु नानक पातशाह ने कहा था कि जहां पर तू अब जा रहा है वहां पर सब जादूगरनियां हैं। नाम से चित जोड़ के रखना, कोई जादू मंत्र असर नहीं करेगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। जिस सेकंड तू बिसरा, उनका प्रभाव पड़ जाएगा। उनका प्रभाव तभी पड़ेगा अगर तू नाम को भूलेगा। अगर तू नाम नहीं भूलेगा, चित तेरा निरंकार से जुड़ा रहेगा, नाम सिमरन करता रहेगा, तो कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। सिंपल सी बात है, हम इन दुनिया के झमेलों में तब तक फंसे हुए हैं, इनका प्रभाव हम पर तब तक है जब तक हमारा मन नाम से नहीं जुड़ा है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। इस बात को तो खुद ही समझना है, खुद ही विचारना है, आए क्यों है। बार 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 जितने महापुरुषों की मैं जीवन पढ़ता हूं ना, हर दूसरे साखी में एक ही बात आती है, भाई तू आया क्यों है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। क्या करने आया था, कर क्या रहा है, बस इतना विचार कर लो। जहां पर जाना है, चाहे कितना भी कमा लो, उल्टा जितना ज्यादा कमाओगे, जितनी ज्यादा जायदाद बनाओगे, मरते वक्त उतना दुख होता है।
प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। क्योंकि मन वहां वासना वहां अटकी होती कि इतनी जायदाद छोड़कर जाने पड़ रही, इतना धन इतनी जायदाद फिर प्रेत बन के भटकता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। देखिए दो तरीके होते हैं जीने के, अब ये बात कोई समझ सके या नहीं। धन कमाया हुआ उसका ही सफला है, इस बात को थोड़ा गहराई से समझ लेना। गुरु नानक पाशाह ने बादशाह से कहा था अब तू जाके राज कर, कहने लगा अब तो राज कौन करे, सारा मोह भंग हो गया कि मेरा कुछ है ही नहीं, अब कौन राज करे। गुरु नानक पाशाह कहने लगे राज अब भी कर, पर अब हमारे हुक्म में कर। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, अब नौकर बन के राज कर, तेरा नहीं है तू नौकर है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। कहने का भाव जो धन कमाए बहुत ज्यादा, किसी के पास बहुत धन हो पर उसके कमाने का मकसद गरीबों की मदद करना हो तो उसका धन कमाया भी भक्ति है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। फर्क होता है, इस फर्क को पहचानो। अगर उसका मकसद लालच नहीं सेवा है तो उसकी वो धन कमाना भी सेवा है, उसकी वो मेहनत भी सेवा है वो जो फैक्ट्री में कर रहा है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। पर नाम को छोड़कर, नाम को छोड़कर अगर वो ये करता है तो जीरो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। और दो पंक्तियां पढ़े फिर विचार आगे बढ़े, पर इस बात को बार बार जो वाणी कह रही है जो महापुरुष कह रहे हैं ये बार बार अपने मन से पूछना है। तू वरते जारा, तू वरते जारा, तू वरते जारा, तू वरते जारा, तुझ रूप नर के आजात, तू वरना बा जाने दूर, तुम वरते जा तुझ रूप नरे के आजा, सारी संगत रूप, तू वरना बा, तू सब कट पोगे पाप, तू दिले अनंत
तू वरते जाहरा। हम इसे दूर क्यों समझते हैं? क्योंकि हमारे पास समय नहीं है इसे अपने भीतर देखने का। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। हमारे पास समय नहीं। एक मैसेज पढ़ा था मैंने, मुझे हंसी आ गई, पर सच था कि पहले तो पांच काम क्रोध लोभ मोह को अहंकार को कंट्रोल करना ही मुश्किल था। फेसबुक व्हाट्सएप पता नहीं कितनी चीजें और आ गई। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। पांच ही काबू में नहीं आ रहे थे, अब 10-12 हो गए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। पहले ही समय नहीं था, बंदे खोज दिल हर रोज, मन को खोजने का समय पहले ही नहीं था, अब तो बिल्कुल ही नहीं है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। पर मेरा ये विश्वास है सत्संगत, कि जो अमृत वेले उठते हैं, जिनको गुरु नानक ने अमृत वेला बख्शा है, उनके जीवन में और दूसरों के जीवन में फर्क होना ही चाहिए और होगा भी। अगर हम भी पूरा दिन उनके जैसे ही बैठे रहें, जैसे दूसरे बैठे रहते हैं फेसबुक और व्हाट्सएप लिखकर, तो क्या अंतर है अमृत वेले उठने का? प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। हर चीज का लाभ और हर चीज की हानि होती है। एक्सेस ऑफ एवरीथिंग इज बैड। आपके पास ग्लास है, आपकी मर्जी इसमें शराब पीनी है या दूध। हर चीज का बेनिफिट है, जितना बेनिफिट है उतना ले लो। फालतू के ग्रुप्स सब हटा दो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। जो बाणी भेजे, जो गुरु की कीर्तन भेजे, उसके साथ लिंक रखो। जो निंदा करे, चुगली करे, यहाँ वहाँ की खबरें भेजे, फालतू जोक्स भेजे, उनको निकाल दो अपने जीवन से। गुरु के चरणों से जुड़ो, आपके हाथ में है। ये बाणी बार बार कह रही है, तू आया क्यों है प्राणी, तू आया लहा ले। प्राणी तू आया लाहा लैंड, तू लाहा लेने आया है, और लाहा तो एक ही है, एक ही। वाहे गुरु, वाहे गुरु, वाहे गुरु, वाहे गुरु, बीवी ने देखा कोई साधु है जिसके दर्शन करके ही मन को ठंडक प्राप्त हो गई। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। एक जंगल में पेड़ के नीचे बैठे वहां से गुजर रही है, दर्शन करते ही वहां रुक गए। पहली बार मन को इतनी शांति मिली। घर आए, दूध गरम किया,
मन में आया कि साधु जंगल में बैठे हैं, उनकी सेवा करो। दूध लेकर चले गए, माथा टेक कर दूध आगे रखा। वो जिसे साधु समझ रहे थे वो खुद निरंकार था। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। गुरु नानक पातशाह आकर बैठे थे वहां पर, भाई मर्दाना जी साथ में। दूध आगे रखा, गुरु नानक पातशाह मुस्कुरा पड़े। ऐसी दृष्टि से देखा साध संगत जी। कई कहते हैं, कई मैंने कथावाचकों को सुना है, वो कहते हैं कि गुरु नानक पातशाह संत थे। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। बाबा नंद सिंह जी कहते थे, नहीं, गुरु नानक पातशाह वो थे जिसको एक दृष्टि से देख लें वो संत बन जाए। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। अमृत दृष्टि पेख है होए संत। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। एक बार जिसे अपनी दृष्टि से देख लिया संत बना दिया, राक्षसों को संत बना दिया, ठगों को संत बना दिया। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। इस बीबी को ऐसी निगाह से देखा कि इसकी अवस्था नाम की दात बख्श दी इसे। एक बार केवल दूध लेकर गई है। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। यहां पर दास एक युक्ति बता दे, कीर्तन सीखने वाले भी बैठे हैं, सारी संगत के लिए ही है। नौ भक्तियों में से सबसे उत्तम भक्ति होती है प्रेमा भक्ति। प्रेमा भक्ति सबसे उत्तम। प्रेमा भक्ति में ना गुरु सुर नहीं देखता, गुरु आवाज नहीं देखता, ये तो दुनिया देखती है कि बेसुर है तो नहीं सुनने, सुर वाले तो सुनो। गुरु तो भावना देखता है। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। मुझे महापुरुषों ने वचन किए थे कि अकेला बैठकर गुरु नानक को शब्द सुनाया कर। शाम का समय हो, सुबह का, जब भी आपको समय मिल जाए, एनी टाइम, गुरु नानक को हाजिर नाजिर जानकर, हो सके तो श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी की हजूरी में एक शब्द ऐसे ही गा दिया करो उसे सुनाने के लिए कि वो सुन रहा है। अब अनंत सिंह जी के वचन है, जिस दिन उसने शब्द सुन लिया, हम तो रोज पुकारेंगे, कबीर केसो केसो कुकी है, ना सोये आसार, रात दिवस के कूक ने कबू के सुने पुकार। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। मैं तो रोज दिन रात पुकारूंगा, कबीर जी कहते कभी तो सुनेगा। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। रोज शब्द सुना उसे, अगर एक दिन भी उसने सुन लिया, एक दिन, अब सोचो एक बार दूध लेके गई है बीबी, नाम की दात मिल गई, अंदर प्रकाश हो गया। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। सारा नित्यनेम, सारा सिमरन एक तरफ, उसकी नजर एक तरफ, अगर वो हो गई तो वो कृपा हो जाएगी जो बयान नहीं की जा सकती। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। चाहे जितना भी रियाज कर लो, उसकी कृपा के बिना बात नहीं बनती, और उसकी कृपा उसे सुनाने से मिलती है। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। ये नेम बना लो अपने जीवन का। मैं ऐसे कुछ लोगों को जानता हूँ जिन्होंने ये अपना नेम बना लिया कि शब्द सुनाते हैं शाम को गुरु साहिब जी को, ऐसे ही मोबाइल में निकाल लेते हैं और गाते हैं, और उनकी अवस्था देखने वाली है। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। जीवन ही बदल गया है, जीवन ही। पूरी पूरी रात की दात मिल गई है उन्हें, पूरी पूरी रात की। उनके मैं देखकर हैरान हो गया, उन्हें कुछ लोगों को साथ में मिला कि रात को साथ में जाग रहे हैं, मुझे दो तीन घंटे बाद आलस आ रहा है, मैं चल रहा हूं, पर वो समाधि लगा के बैठा है। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। मैंने कहा, वाह, ये शब्द सुनाता है रोज गुरु नानक पातशाह, कृपा हो गई, गुरु नानक ने सुन लिया है। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। अब ये बीबी रोज दूध लेकर आती है, गांव वालों ने इसके घर वाले के कान भर दिए। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। तो काम पे चला जाता है, पता नहीं ये दोपहर को कहां दूध लेकर जाती है, किसकी सेवा करती है।
घर वाले ने विचार किया, मेरा तो अपने घरवाली से बड़ा प्रेम है, कोई गलत काम तो हो नहीं सकता, पर मैं जाकर देखता हूँ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। अगले दिन जब वो दूध लेकर गई तो ये पीछे पीछे छिपके जा रहा है, पेड़ के पीछे छिपकर देख रहा है। और जब गुरु नानक पाशा के दर्शन किए तो ये भी हैरान हो गया, मन को शांति मिली। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। ये छिपके देख रहा है, गुरु नानक पाशा बीबी से कहते हैं तेरा पति छिपके देख रहा है, उसे बोल बाहर निकल आजा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। कहने लगे तेरे पति की भक्ति नहीं, तेरे पति की श्रद्धा नहीं, तेरा पति माया में फंसा हुआ है, पर क्योंकि तेरी भक्ति है, तेरा सिद्क है, तेरा भरोसा है, उसके सदके उसे भी कुछ दे देते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। बाबा नंद सिंह जी वचन करते थे, कई लोग ऐसे होते जो अपने घर वालियों को सत्संग में नहीं जाने देते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। कई लोग ऐसे होते हैं, बाबा नंद सिंह जी कहते थे मत रोका करो, अगर तुम नहीं जाते उसे मत रोको, क्योंकि उसके सदके तुम्हारा भी पार उतारा हो जाएगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। जो घरवाला अपनी घरवाली को नहीं रोकता सत्संग में जाने में, बल्कि मदद करता है, बाबा नंद सिंह जी कहते थे चाहे वो सत्संग में नहीं आता, आधा हिस्सा उसकी झोली में अपने आप पड़ जाता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। और दो पंक्तियां पढ़ ली फिर विचार आगे बढ़ा। तू वरते जा रा, तू वरते जा रा, तू वरते जा रा, तू वरते जा रा, तुद रूप देखे अजात, तुम वरना बा धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। घरवाली ने समझ लिया कि वो कहीं छिपकर देख रहा है, आवाज दे के बाहर आ जाओ, जहां भी हो महापुरुष आपको बुला रहे हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। तो उसके घरवाले ने ये सारी घटना बड़ी डिटेल में लिखी हुई है, उसे अपने पास बुलाया इशारा करके, कहने लगा अब मैं किस मुंह से सामने जाऊं, छिप कर देख रहा था। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। घरवाले कहने लगे नहीं ये कोई आम इंसान नहीं, पता नहीं कौन है, जब से इनकी सेवा में लगी हूं मैं बता नहीं सकता मुझे क्या मिला है, मैं बता नहीं सकती, कितना अंदर प्रकाश है, कितना चाव है, कितना आनंद है, मैं नहीं बता सकते। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। आप आ जाओ, घबराने की बात नहीं। तो उसे लेकर जाती है, वो माथा टेकता है। गुरु नानक पातशाह कहते हैं दोदिया, उसका नाम इतिहास में आया है दोदा, भाई दोदा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। तेरी घरवाली का बड़ा सिद्क है, तेरे मन में बहुत सारी इच्छाएं हैं, तेरी जो इच्छा हो तो मांग ले। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। तुम्हारी घर की सेवा से प्रसन्न है, जो इच्छा हो मांग ले। तो घर वाली इशारा करती है कि कुछ मत मांगना। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। कुछ मत मांग लेना, यही कह दो जो कृपा
मेरी घरवाली पे की है, मुझ पर भी कर दो। प्यार से बोली है धन गुरु नानक, क्योंकि वो जान चुकी थी कि जो उसे मिला है उसकी कोई कीमत नहीं। प्यार से बोली है धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। असल में ना सात संगत जी, इस बात को जो कोई समझ ले, मैं कैसे समझाऊं ये बात। कई प्रकार के रस हैं दुनिया में, हर चीज में बड़ा आनंद है, बहुत सारी ऐसी चीजें हैं, पर ये शरीर है ना, ये ऐसे आत्मिक रस के आनंद की प्राप्ति कर सकता है जिसके बारे में हमने कभी विचार भी नहीं किया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। ये मनुष्य देही है केवल जो उन रसों को प्राप्त कर सकती है। वो ऐसे आनंद हैं जिनका वर्णन नहीं किया जा सकता, गूंगे की मिठाई। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। पर वही ले सकता है वो आनंद जो सुरत को ऊपर उठाए। इस सुरत को ऊपर उठाओ, और ऊपर उठाने का एक ही तरीका है, बंदे खोज दिल हर रोज। तू क्यों आया है, अपने से सवाल पूछा करो। जानवर भी जन्म लेते हैं, जानवर भी खाते हैं, सोते हैं, बच्चे पैदा करते हैं, मर जाते हैं, यही सब हमने किया, तो क्या फर्क रहा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। घर वाली कहने लगी कुछ मत मांगना, कुछ मत मांगना। पर घर वाला जिसे माया में डूबा हुआ था, कहने लगा कि हम हमेशा अक्सर बात करते थे कि फलाने के पास इतनी जमीन है, इतनी भैंसे, हमारे पास एक दो भैंसे हैं, थोड़ी सी जमीन है, 100-150 एकड़ जमीन हो, 40-50 भैंसे हो, गांव में कितना रुतबा हो जाएगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। हमारे घर में औलाद नहीं है, औलाद, ये सब क्यों ना मांगू मैं। घरवाली कहने लगी मांग लो, उसमें जो सुख मिलेगा, जो सुख गुरु नानक पातशाह ने मुझे दिया है, उसके सामने वो सुख कुछ भी नहीं है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। और ये पहले मैं नहीं समझती थी, मुझे पता है मुझे क्या मिला है, इसलिए कह रही हूँ कुछ मत मांगो। ये बहस गुरु नानक पातशाह के सामने हो रही है, गुरु नानक पातशाह मुस्कुरा रहे हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। वो मांगना चाहता है, घर वाली रोक देती है। वो बहस कर रहा है मैं क्यों ना मांगू, मुझे 100-150 एकड़ जमीन चाहिए, 40-50 भैंसे मेरे घर के बाहर खड़ी हो, बहुत सारे मेरी औलादे हों जो सब संभाल रही हो, तो मुझे कितनी खुशी मिलेगी, गांव में मेरा रुतबा होगा, मैं अमीर आदमी कहलाऊंगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। घर वाले ने बहुत समझाया, पर ये यही बात रिपीट करता रहा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। पातशाह मुस्कुरा पड़े, कहने के मर्दानिया ये जो हमने आज टॉपिक लिया है ना, यही टॉपिक गुरु नानक पातशाह ने यहाँ पर भाई मर्दाना जी से बात की, सारी बात कि भाई मर्दाना दो प्रकार के लोग होते हैं, एक तो वो जो सत्संग में आकर ये ज्ञान हासिल कर लेते हैं कि संसार मिथ्या है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। वो नाम की दात मांगते हैं केवल, वो ज्ञान कहाँ मिलता है, सत्संग में। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। पातशाह कह रहे हैं भाई मर्दाना से, मर्दाना दो प्रकार के लोग होते हैं, एक तो वो जो सत्संग में आके ज्ञान हासिल कर लेते हैं कि संसार मिथ्या है, वो केवल नाम की दात मांगते हैं, एक वो जो पहले सब कुछ हासिल करते हैं, फिर ठोकर खाते हैं, फिर नाम की दात मांगते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। जब सब कुछ हासिल करने के बाद उन्हें ज्ञान होता है कि इसमें तो सुख है ही नहीं, जिनके लिए सब किया था वो तो पूछते भी नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। सच्चाई कौन नहीं जानता, कौन नहीं जानता, हर रोज हमारी आंखों के सामने ये सब होता है, पर हम पता कैसे, वो बिल्ली दूध पीती है ना आंखें बंद करके, कि मुझे कोई नहीं देख रहा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। हम भी वैसे ही हैं, सब कुछ समझते हुए, क्योंकि मन डर जाता है, आंखें बंद कर लेते हैं कि हमारे साथ भी ऐसा नहीं, हमारे साथ ऐसा नहीं होगा, हमारे बच्चे हमारे साथ ऐसा नहीं करेंगे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु। पर वाणी कह रही है करेंगे,
अगर बच्चे लायक भी हैं, तुम्हारी सेवा भी करें, मान लो अंत समय तो सहाय नहीं हो सकते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। एक दिन भी घर में नहीं रख सकता चाकर भी, कोई दो दिन रख लेगा, जहां हिसाब होना है वहां तो नहीं आ सकते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। वहां पर क्या सहाय होगा? नाम। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु। जा महापयान दूत जम दल्ले ते केवल नाम संग तेरे चले। जा जमदूत खींच कर लेके जाएंगे घसीट के, उनसे कौन रखिया करेगा? नाम। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। जब धर्मराज लेखा पूछेगा, हजारों पाप किए होते हमने जिंदगी में, क्या मुंह लेके जाएंगे वहां पर? तब कौन सहायता करेगा? नाम। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। गुरु नानक पाशा कह रहे मर्दानिया, दो प्रकार के लोग होते हैं। एक सत्संग में ज्ञान ले लेते हैं, जिन्हें ज्ञान हो जाता है वो केवल नाम मांगता है, क्योंकि नाम जहां पे आ गया वहां पर कौन सा सुख नहीं है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। ये घटना बहुत बड़ी है, आगे भी इसके बाद भी, समय बहुत हो गया 6:15। आज इसे यहीं पर रोक के समाप्ति करते हैं, इस घटना को आगे फिर लेंगे। कि इस दोदे चौधरी ने यहां पर ये मांगा, औलाद कई सौ एकड़ जमीन, हम होते हम भी यही मांगते साथ संगत जी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। क्योंकि उसका पति वहां कहता है, दोदा चौधरी कहते हैं अपने घरवाली से, अभी नाम तो मुझे हाथ में मिलता दिखाई नहीं दे रहा, ये सामान तो दिखाई दे रहा है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। हम भी वैसे ही हैं, सामान दिखाई दे रहा है, नाम दिखाई नहीं दे रहा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, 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 धन गुरु नानक। ए मानस जाने दूर तू वर्ते जहर, ये इंसान हम इसे दूर समझते हैं और ये जहर वर्त रहा है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। बुल्ले शाह कहते थे, बुल्लिया रब तेरे तो वख नहीं पर तेरी देखण वाली अख नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। कि तुझसे दूर नहीं है भगवान पर तेरे पास देखने वाली आंख नहीं है। मैं तो कहता हूं आंख भी है, समा नहीं। जो आत्मिक ऊंचाई को पाना चाहते हैं, सारे काम करते हुए भी निर्लेप रहते हैं, सारे काम करते हुए भी अपने लिए समय निकालते हैं सिमरन करने का, चाहे दोपहर हो चाहे शाम हो चाहे रात हो, उनकी सोच ये होती है थोड़ा समय मिल जाए मैं समाधि लगा लूं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। और जो ये करते हैं फिर उनके लिए दूर नहीं है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, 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 धन गुरु नानक। तुद रूप न रेखे जात तुम वरना बारा, ए मानस जान दूर तुम वरते जाहरा। तुद रूप न रेखे जात तुम वरना बारा, सब कर दे से दर नानक जन तेरा, सेवक सब कर दे से दर नानक जन तेरा, दर नानक
जन तेरा डर नानक जन तेरा दसवीं कवियो बाच बेनती चौपाई अमरी करो हाथ दे रचा पूरन होए चित के इच्छा तब चरणन मन रहे हमारा अपना जान करो प्रत पारा हमरे दुष्ट सब है तुम कावो आप हाथ दे मोए बचावो सुखी बसे मोरो परवारा सेवक सिख सब है करतारा मोर अच्छा निज कर दे करिए सब बैरन को आज संगरिए पूरन होए हमारी आशा और भजन के रहे प्यासा तुम्हें छाड़ कोई और ना जाओ जो पर जाओ सो तुम ते पाओ सेवक सिख हमारे तारी है जन सत्र हमारे मारिए आप हाथ दे मुझे उभरिए अर्ध काल का त्रास नुवरिए पूजो सदा हमारे पछा सब तुझ जो करियो रचा राख लियो मोए राखण हार साहिब संत साहिब प्यार दीन बंद दुष्टन के हंदा पुरी ततर दस कंता काल पाए ब्रह्मा बप
तरा काल पाए सब जो अवतारा काल पाए कर बिशन प्रगासा सकल काल का किया तमासा जवन काल जो की शिव कियो वेद राज ब्रह्मा जो थियो जवन काल सब लोक सवारा नमस्कार है ताए हमारा जवन काल सब जगत बनायो देव दैत जग छन उपजायो आद अंत के अवतारा सोई गुरु समझो हमारा नमस्कार तिस ही को हमारी सकल प्रजा जिन आप सवार सेवकन को शिव गुण सुख दियो सतरन को पल मोहबत कियो कट कट के अंतर की जानत भले बुरे की पीर पछानत चीटी ते कुंजर अस्तोला सब पर कृपा दृष्ट कर भोला संतन दुख पाए ते दुखी सुख पाए साधन के सुखी एक एक की पीर पछान कट कट के पट पट की जान जब उदकर्क करा कर तारा प्रजा तर्क तब दे अपारा जब अकर्क करत कब सब जेते बदन श्रेष्ठ सब धार आप आपने बोझ उतार तुम सब ही ते रहत निरालम भेद भेद अरे आलम निरंकार निर्विकार निर्लंब आद अनिल अनाद असंभ ताका मूढ़ उचार तो भेदा को पेव न पाप तो भेदा ताको कर पान अनुमान महा मूढ़ कच भेद न जान महान देव को कह तु सदा शिव निरंकार का चिन्हत न पेव आप अपनी बुद्ध है जेती पिन पिन तो तुमरा लखा न जाए पसारा सजा प्रथम संसारा एक रूप अनूप स्वरूपा रंग पयोरा व कई कोपा अंडज जेरज से तज कीनी कुछ खान बहो रच देने कहूं कुल राजा अब बैठा समट प्यो संक्रिय फैठा सगरी श्रेष्ठ दिखाए अचंभव आद जुगाद स्वरूप से अंबव अब रक्षा मेरी तुम करो सिख संगरो दुष्ट जिते उठवते उत पाता सकल मलेश करो रण काता जे अस तुझ तब सरणी परे के दुष्ट दुख तो हव मरे पुरख जवन पग परे तिहारे इनके तुम संकट सब तारे जो कल को एक बार त्यै है आके काल निकटने आए हैं रक्षा होए ताए सब काला दुष्ट अरिष्ट करे तत्काला कृपा दृष्ट संजाय निहरो आके ताप तनक मोहर और तो सिद्ध कर्म सब होई दुष्ट छा छै सके न कोई एक बार जिन तुम्हें संभारा पास ते ताए जिन नर नाम ते हारो कहा दुष्ट लोग ते रहा खड़ग केत में शरण तिहारी आप हाथ दे ले ओ बारे सर्व डोर मो सहाई दुष्ट लोग ते ले ओ बचाई खड़ग केत में शरण तिहारी आप हाथ दे ले ओ बारे सर्व डोर मो सहाई दुष्ट लोग ते ले ओ राम कली महला तीजा नंद क्योंकार सतगुरु प्रसाद आनंद पिया मेरी माए सतगुरु मैं पाया सतगुरु दा पाया सहज सिद्ध मन वधिया बनाया राग गुरु तन परवार परियां शब्द गावने आईया सबनो तबाओ हरे के मन ने बसाया कहे नानक आनंद हुआ सतगुरु मैं पाया हर नाल रतु मन मेरे दुख सब विसारना अंगीकारो करे तेरा कार्य सब सवारना सब नांगल समरथ स्वामी सो क्यों मनो विसारे जय नानक मन मेरे सदा रोहनाले साचे साहिबा क्या नहीं कर तेरे सदा सिफत सलाह तेरी नाम मन वसावे कहे नानक सच्चे साहिब क्या नहीं कर तेरे सच नाम मेरा आधारो सच नाम आधार विराज पुकार सब गुआया कर शांत सुख मने आयु से अजे निचा सब पुजाया सदा गुरु मानक दा गुरु मिटो जिस दिया ए बटाया
कहे नानक सुन संतो सब तरो पे आरो सच नाम मिराया दारो वजे पंच दूत दुवस कीते काल खंड कुमारिया कहे नानक तै सको अतुत करन दुवाजे पार ब्रह्म प्रपाया त्रि सगले सूरे संत सजन पै सर से पूरे गुर के जान सुनते मुने कहते पवे सत गुरु रहा पर पूरे आनंद सुनो वड़ पागियो सलोक पवन गुरु पाणी पिता माता तरत महत दिवस रात दो दाई दाया खेले सगल जगत चंगियाईया बुरियाईया वाचे धर्म है दूर करमी आपो अपनी के नेड़े के दूर जिन्नी नाम ते आया गए मुसकत काल नानक ते मुख उजले केती छुटी ना भुला चुका दिखिमा बख्शनी फतेह बुलाओ वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। सजदा करना एक रसूल हो गया दर तेरे आके सजदा करना एक रसूल हो गया दुनियादारी दा मसला ता हुन फिजूल हो गया दुनियादारी दा मसला ता हुन फिजूल हो गया तू कितियां ने रहमता दिया बारिशां इस तरह कितियां ने रहमता दिया बारिशां इस तरह तैनू सीस निवाना मैनू बस कबूल हो गया तैनू सीस निवाना मैनू बस कबूल हो गया शुक्राना शुक्राना गुरुज तेरा शुक्राना गुरुज तेरा शुक्राना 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 गुरुज तेरा शुक्राना गुरुज तेरा शुक्राना के चोलियां पर पर के प्यार तेरा मिलिया चोलियां पर पर के चोलियां पर के प्यार लेके तेरा हर कोई निहाल हो गया प्यार लेके तेरा हर कोई निहाल हो गया खुशियां नाल गुरु जी माल हो गया खुशियां नाल गुरु जी ओता माल माल हो गया शुक्राना शुक्राना गुरु जी तेरा शुक्राना गुरु जी तेरा शुक्राना शुक्राना
ਤੁਸੀਂ ਸਾਡਾ ਹਮ ਸਾਇਆ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਡਾ ਹਮ ਸਾਇਆ ਬਣੇ ਹੋ ਗੁਰੂ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਡਾ ਹਮ ਸਾਇਆ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਡਾ ਹਮ ਸਾਇਆ ਦੁਨੀਆ ਝੂਠਾ ਪਿਆਰ ਦਿਖਾਉਂਦੀ ਏ, ਅਹਿਸਾਨ ਰਹੇ ਜਤਾਉਂਦੀ ਦੁਨੀਆ ਝੂਠਾ ਪਿਆਰ ਦਿਖਾਉਂਦੀ ਏ, ਅਹਿਸਾਨ ਰਹੇ ਜਤਾਉਂਦੀ ਮਤਲਬ ਦੀ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇਰਾ ਸਾਇਆ ਹੀ ਹਮ ਸਾਇਆ, ਮਤਲਬ ਦੀ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇਰਾ ਸਾਇਆ ਹੀ ਹਮ ਸਾਇਆ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ जय गुरु जी की। अब हम मंत्र जाप करेंगे। नमः शिवाय। शिव जी सदा ਸਹਾਰ ਸਹਾਰ ਓ
जय गुरु जी की।